किसान हर दिन की तरह बाजार में दूध बेचने जाता है, लेकिन आज किसान का दूध नहीं बिकता है तो किसान उदास होकर घर आ रहा होता है। तभी किसान थक जाता है और एक पेड़ के नीचे आराम करने लगता है। किसान की नींद लग जाती है। तभी एक सांप किसान के पास आता है और किसान का दूध पीकर उसे जहरीला कर देता है। किसान जब नींद से जागता है तो दूध की केन लेकर घर आ जाता है और फिर उसी दूध खीर बनाने लगता है। फिर कबूतर और किसान खीर खाने बैठे हैं। जैसे ही कबूतर खीर खाता है तो कबूतर खून की उल्टियां करने लगता है और मर जाता है। किसान रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।